हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों ये हमारे पास होम थिएटर रिपेयर होने आया है। तो इसमें दिक्कत क्या है, मैं आपको बताएंगे। दिक्कत ये है कि दोस्तों ये एक वन साइड चल रही है, टू साइड नहीं चल रही है। तो दोस्तों इसमें समस्या क्या क्या हो सकती है मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसमें समस्या आईसी की भी हो सकती है, और जो इसमें कोई दिक्कत भी हो सकती है। इसमें क्या पता कोई रेजिस्टेंस भी गल रही हो या कुछ दिक्कत भी हो रही हो। मैं आपको प्रैक्टिकली से चलाकर भी दिखाऊंगा, और यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिकली आईसी वाईसी जो फट रही होगी या कुछ दिक्कत हो रही है मैं इसमें दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले मैं इसे ऑन करता हूँ, आपको चला कर दिखाऊँगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये चल रहा है बहुत अच्छी तरीके से। तो मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये देखिए। तो पकड़िए से मैं आपको स्पीकर लगा कर दिखा देता हूँ पीछे की साइड। तो ये हमारे पास स्पीकर है, ये रहा। और ये देखिए, जो वाइट वाली देख रहे हो, ये वाइट वाले टोन जो है इसके, ये तो मतलब एक साइड चल रही है, दूसरी साइड नहीं चल रही, रेड वाली। तो यहाँ पर ही लगा लेता हूँ। तो देखिए, तो मैं दूसरी साइड लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर देखिए। तो दोस्तों बस इसकी एक ही साइड चली है, दूसरी साइड नहीं चल रही है। तो इसमें समस्या क्या क्या हो सकती है, या तो आईसी की 20-30 आईसी जो लगी हुई है वो भी खराब हो सकती है, और इसमें या रेजिस्टेंस गल रही होगी या टूट रही होगी। तो उसमें देखते हैं क्या दिक्कत हो सकती है, प्रैक्टिकली आपके सामने रिपेयर करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर जल्दी से मैं पेज खोल लेता हूँ। तो दोस्तों हमारे वीडियो पर लाइक ज़रूर कर लेना, ताकि आपको नई नई वीडियो हर रोज़ मिलती रहे, और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लेना। तो यहाँ पर मैंने खोल लिया, यहाँ पर देख सकते हो। तो ऐसी समस्या बहुत आती है, वन साइड भी या टू साइड नहीं चलती। तो ज़्यादातर आईसी में दिक्कत हो सकती है, आईसी फॉल्ट होती है। सबसे ज़्यादा इनकी जो है आईसी ख़राब होती है, जो 20-30 आईसी होती है। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए 4 आईसी लगी हुई है, यहाँ पर देख सकते हो। देखिए, ये देखिए। तो ये देख सकते हो आप, इसमें लगी है ये जो देख रहे हो 20-50 आईसी। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अच्छी तरीके से। ये देखिए, इसमें दोस्तों जो 20-50 आईसी जो लगी होती है, वो होती है इसकी हमारी बेस के लिए। यहाँ पर देखिए 20-50 और 20-30 आईसी। जो 20-50 आईसी होती है हमारे बेस के लिए होती है। यहाँ पर देख सकते हो 6 इंची का स्पीकर लगा हुआ है, जो कि बेस बहुत अच्छा निकालता है, इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ वन साइड टू साइड दोनों चलाकर। यहाँ पर देख सकते हो इसका कि जो ब्रिज रेक्टिफायर जो यहाँ पर देख सकते हो आप, एक डायोड जो है ख़राब हो रहा है। यहाँ पर देखिए फिर भी चल रहा है। क्यों दोस्तों, जो ब्रिज रेक्टिफायर में 2 ही डायोड काम करते हैं, 2 काम नहीं करते। तो यहाँ पर भी देख सकते हो आप, यहाँ पर भी जो काला काला हो रहा है, यहाँ पर देख सकते हो, ये देखिए। तो दोस्तों जो ब्रिज रेक्टिफायर में 2 डायोड काम करते हैं सिर्फ बस, और 2 काम नहीं करते। तो ये वाला जो है फिर भी चल रहा है, मैंने आपको चलाकर भी दिखाया। तो मैं आपको एक बार ऐसे चला कर दिखाता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों इसकी जो फोर लैग होती है इसकी 20-30 आईसी की, वहाँ पर आउटपुट निकलती है स्पीकर की। जो स्पीकर की आउटपुट निकलती है मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ। तो एक तो हम ग्राउंड ही कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैं एक ग्राउंड ही कर लेता हूँ। ये देखिए, तो एक हम ऐसे लगा कर देखेंगे फोर लैग पे, वो इस वाली पर भी, इस वाली पर भी। तो मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। ये देखिए, तो मैं गाना प्ले करता हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सर्चिंग हो रहा है। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए,
एक बार दिखाओ, नीचे को दिखाओ आपको, ये देखिए। तो दोस्तों ये वाला जो आईसी है, ये वाली आईसी तो ठीक काम कर रही है। तो ये वाली देख सकते हो, तो ये देखिए बस सीधा बस बेस पे। तो दोस्तों इसकी जो ये वाली आईसी है ये काम नहीं कर रही। क्यों नहीं कर रही? तो इसमें दोस्तों ये खराब है, इसी वजह से काम नहीं कर रही बिल्कुल भी। तो इसे हम चेंज करके आपको प्रैक्टिकली चला कर भी दिखाएंगे। यहाँ पर देखिए, मैं इसे पहले इसे खोल लेता हूँ। तो इसका जो मैं 20-30 आईसी से खोल लेता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो आप। तो दोस्तों बहुत सबसे ज़्यादा जो है ना इसमें 20-30 आईसी ख़राब होती है सबसे ज़्यादा। तो इसमें या तो ज़्यादा ओवर वोल्टेज या ज़्यादा वोल्टेज जाने से ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर मैं इसे खोल लेता हूँ, खोल कर आपको नई डाल कर दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं पहले इतने इसे खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको जब दिखाऊंगा। इतने मैं पॉज कर रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए, हमने ये आईसी निकाल लिया इसमें से, देख सकते हो आप। ये रही यहाँ से, यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ये वाली आईसी यहाँ से ओपन कर ली है। तो इसे हम चेक करते हैं। तो चेक करने का दोस्तों तरीका मैंने एक वीडियो बना रखी है। इसे पहले बजर मोड़ पर लगाएंगे, और लगाने के बाद मैंने वीडियो बना रखी है, आप जाकर देख भी सकते हो वो वाली वीडियो, 20-30 आईसी कैसे चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, तो मैं इसे पहले नीचे रख ले रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, तो जो इसकी 4 लैग है, 4 लैग पर चौथी पिन है, यहाँ पर देख सकते हो चौथी पे से नहीं चल रहा। ये देखिए, रीडिंग सही दिखा रहा है। यहाँ पर देख सकते हो आप, बिल्कुल सही दिखा रहा है। ये दोस्तों सही लग रही है वैसे। तो मैं दूसरी वाली डालकर आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, मैं 20-30 आईसी ढूंढ रहा हूँ कहाँ पर है। तो 20-30 आईसी कहाँ पर है, तो कहाँ पर चली गई? 20-30 आईसी 20-50 तो ये रही, और 20-30 कहाँ पर चली गई? तो दोस्तों मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, ढूंढता हूँ इतना। तो देखिए दोस्तों, ये 20-30 आईसी है, ये रही हमारी। तो यहाँ पर देख सकते हो 20-30 आईसी। तो ये देखिए D2 20-30 आईसी, यहाँ पर देख सकते हो ये रही। तो दोस्तों इसमें मैं आपको लगाकर पहले मैं लगा लेता हूँ, इतने पॉज करता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना होए, इस वजह से मैं पॉज कर लेता हूँ। तो जल्दी से लगा लेता हूँ इसे। तो दोस्तों मैंने इसमें आईसी डाल दी है, ये देख सकते हो आप। तो मैंने न्यू आईसी इसमें डाल दी है। तो इसे मैं आप गाना प्ले करके आपको चला कर दिखाता हूँ चल रहा है नहीं। तो यहाँ पर देखिए, मैं पहले इसे ऑन करता हूँ, और यहाँ पर देख सकते हो, ये देखिए पहले सर्च हो रहा है। तो ये देखिए, तो मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, देखिए।
दोनों साइड बच चुकी है। इसमें दिक्कत क्या आती, दिक्कत ये थी आईसी की। तो आईसी इसकी ख़राब हो चुकी थी। वैसे दिखाने में तो सही, मतलब चेक तो सही, रीडिंग बढ़िया आ रही थी, फिर भी ये दोस्तों रीडिंग तो सही आती है, फिर भी ये ख़राब हो जाती है। किस वजह से रीडिंग भी मल्टीमीटर से सही आती है, फिर भी ख़राब हो जाती है, इसमें सही नहीं चलती। तो इसमें क्योंकि इसमें फॉल्ट आ जाता है अंदर ही। तो दोस्तों मैंने इसमें न्यू आईसी गेर दिया। तो बस मैंने आपको चलाकर भी दिखा दिया। तो बस आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।